निशा कबल युवपीढ़ी आ निशाड़ी कबल केन्द्रापड़ार पूरा सहर कॉलेज छक हाट बजार ठुआर नहीं वर्तमान नवनिर्मित बस स्टाण्ड रे पड़ी शह शह कफ सिरप बोतल। तेबे प्रश्न उठुची स्वास्थ्य विभाग एते जांच पर मध्य एते मात्रा कफ सिरप आसुची केउठु केमिति पहुँचुची युवपीढ़ी पाखे। ए हेउछि केन्द्रापड़ा जिले में नवनिर्मित बस स्टाण्ड दृश्य। दिन बेला बस स्टाण्ड खाँ खाँ रहुछि किंतु संध्या हिला मात्रे जमुछि निशाड़ी अड्डा। युवकों नहीं कॉलेज स्कूल छात्र समस्ते एबे कफ सिरप पाई पागल। कफ खास पाई व्यवहृत हेउथिबा सिरप को एबे निशा पाई व्यवहार करुछंती निशाड़ी। बस स्टाण्ड सारा पड़िछि शह शह कफ सिरप बोतल, से पुणी भिन्न भिन्न कंपानीर। संध्या हेला मात्रे ए जगह निशाड़ी एकदम सुरक्षित हो पड़ुछि, जोंठी निशाग्रस्त होई घटाउछंती चोरी डकायती भली नाना असामाजिक कार्य। केन्द्रापड़ा रे जो ड्रग्स रो जो जिनस गुड़ाक पड़ुछि वर्तमान से गुड़ाक अंततपक्षे ताकू जांच करिवार दायित्व प्रत्येक मेडिसिन स्टोर को ड्रग इन्स्पेक्टर एवं से जिनस गुड़ाक जो जाउछि ताकू मध्य आमर एक्साइज विभाग दायित्व रही सो मट तथापि भी आईन श्रृंखला विपर्यस्त आड़ को गति करुच्ची। आमको लगुच कि युवपीढ़ी ताकू अत्यधिक मात्रा रे निशा परिवर्ते ताकू पान कर पुलिस विभाग भी रोल रोचे। मेडिकल डिपार्टमेंट ड्रग्स डिपार्टमेंट जो फेल कर काम कर संपर्क में इनक्वारी सहित जो रैकेट काम कर केन्द्रापड़ा जिले में से रैकेट विरुद्ध में दृढ़ कार्यानुष्ठान जो इनक्वारी करा जाऊ एवं जो मेडिसिन स्टोर बा जो रैकेट संपृक्त अच्छी ये करा जाऊ तांको रजिस्ट्रेशन रद्द करा जाऊ एवं सेमानक ऊपर जोरिमाना करा जाऊ तांको जेल पठा जाऊ। केवल बस स्टाण्ड नुहे सहरर कॉलेज कैंपस बाईपास रोड दुहुरिया ट्रेन लाइन छक भली विभिन्न जगह साजिछि एबे निशाड़ी आड्डास्थली। सहर में एते मात्रा रे बेआईन कफ सिरप व्यवहार हेउथिबा बेले जिला स्वास्थ्य विभाग अबकारी तथा पुलिस प्रशासन केमिति ए सबु जानि पारु नाहंती। तेबे एठी प्रश्न उठिबा स्वाभाविक जे जदि डाक्टर बिना प्रेस्क्रिप्शन रे काहाकू कफ सिरप मिले नाही ताहा हेले सहर रे एते मात्रा रे सिरप आसुछि केउठु किए जोगाउछि ए सबु कफ सिरप। पर्टिकुलाली माने चिकित्सा से व्यवहार होनी जदि कई लोक निशा व्यवहार कर चोरारे कौटू आणुव से विषय आम एत जाना कि आम जेहेतु दृष्टि आकर्षण है आम सब देखू जब कौट थो सहीटा को आम अबकारी विभाग को आम ड्रग इन्स्पेक्टर को यू आम जनइमु से विषय तदंत कले भल हम कौट जिनसा अच्छी कौन हो। केन्द्रापड़ा एवं सक्रिय बेआईन कफ सिरप राकेट कफ सिरप निशारे बाया निशाड़ी कम दाम रे अधिक निशा पाई पथभ्रष्ट हेउछंती युवपीढ़ी। केन्द्रापड़ारू सुशांत नायक रिपोर्ट अर्गस न्यूज। जदि आपंक आम भिडी भल लगा तेब आम चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलु नहीं।